थल छड़न नहीं बैठा ब्रेक ला दे गुड शॉट। मुझे पता है ऑन ये बैठ गई है। गुड शॉट। अभी मैंने की है डब को टारगेट। ओके कम ऑन। ये जी फाइनली ओके जी, थैंक्स फॉर वाचिंग। डू सब्सक्राइब, लाइक माय वीडियो। गुड शॉट। I shoot a Moorhen just right now. Hold it, stop नहीं करना। लॉन्ग जंप के भी माहिर हैं भाई। आगे चली गई है। I got it. ओके मैंने ये ली पकड़, मैं आपकी तरफ फेंक रहा हूँ। ओके ये आप इसको रिकवर कीजिएगा ना। हेड हो गया, फिट हो गया, डेड शॉट हो गई। वो सामने पड़ी है, वो सामने पड़ी हुई है। वो ब्लैक है, ब्लैक वो उल्टी हुई पड़ी है ना। उसको मैं एक और कर देता हूँ कि भागे ना वो। आई होप सो कि आप लोगों को नज़र आ रही हो। वो सामने ये काने के पीछे है ना, ये एक और होगी। ओके ये डेड शॉट हो गया। मैं भी रिकवर करता हूँ इसे। आप लोगों को नजर आ रही है। जूम कर कैमरा। ये उस तरफ से पकड़ी हम लोगों ने। मैं फेंक रहा हूँ ना। गुड शॉट। अच्छा जल्दी आए इधर, जल्दी आए, जल्दी आए, जल्दी आए, कम ऑन। वो मैंने सामने मोरहन को कर दिया हिट। इसको एक और शॉट लगा दूं ताकि वो अच्छा। ये देखें नज़र आ रही है सामने। हाँ इसका ध्यान रखना, ठीक है। मैं भी ऊपर से आता हूँ।
गॉट इट। ओके मैं फेंक रहा हूँ इसे। बाबा लगाओ नहीं उड़ा देनी है मोटर ने। तो वो भी गई और चली। अरे यार ओके जाने वो किकर तो बैठी है कहीं और। वो बैठी टिक गया तो आगे आगे जाओ आगे कर। ए बैठी सामने तो गुड शॉट। ऑलमोस्ट अभी मैंने लगाया 30 यार्ड से टारगेट लिया डक को। 25 से 30 यार्ड है एस्टिमेट, एग्जैक्ट नहीं है। तो अभी ये गिरा, ये गिरी पड़ी है जी। इसको चोट लगी नहीं ठीक से। आई हैव टू शूट इट। अभी से मुझे पकड़ना पड़ेगा। ओके जी गाइस पकड़ ली मैंने। वो सामने बैट्समैन खड़े हैं। ऑलमोस्ट 25 to 30 था टारगेट डिस्टेंस यार्ड में ना। और अभी मैंने एक डव मारी थी तकरीबन 40 से 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ रही थी और मैंने उसकी फ्लाइंग टारगेट लिया और वो गिरी और उसकी वीडियो में बन सकी अनफॉर्चुनेटली। ऑलमोस्ट मेरी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन निशाना था वो, जो आज मैंने उसका जो है ना वीडियो में नहीं बना सका। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जो सब्सक्राइब लाइक वीडियो। हैव अ गुड डे। सामने फ्रंट से मारो ना। गुड शॉट। अभी नीचे एग्जैक्ट राइट ऑन दी हेड। कम ऑन बेब्स। वो करने लगा जी, वो करने लगा जी। जी जी आई हैव टू हिट इट। इसका मुझे नज़र नहीं आ रहा है। इसको शॉट लग गई है। ओहो वो गिरने लगा पानी में। ओ नो। जाने दो। आगे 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 आगे। गुड शॉट। हाँ वो सामने 18 गेंद में हाँ हो गई है वो। Finally.